अलहमदल्लाबीआलमीन वस्सलाम अला असूल करीम दीन जैसे हम पहले भी बात कर चुके हैं ज़िंदगी के हर गोशे पर मुहित एक अक़ीदे का नाम है जिसमें हमारी इबादत भी आ जाती हैं और मीशत भी है माशरत भी है अदालत भी है अज़वाज़ी ज़िंदगी भी है दोस्तों में बैठना भी है कोई भी चीज़ दीन से बाहर नहीं है हर चीज़ जो है वो दीन के दायरे ही में होनी चाहिए ये दीन हमें सबक देता है इस बात का और ज़्यादातर मामला जो ख़राब होते हैं वो हमारी गुफ्तु के ज़रिए होते हैं बाज़ मरतबा लफ्ज़ अच्छे नहीं होते बाज़ मरतबा हमारा लहजा अच्छा नहीं होता कहीं भी देख लीजिए आप कारोबार पर बैठे हैं अगर किसी से माहौल ख़राब हुआ हुआ है तो या तो उसके लफ्ज़ हैं जो अच्छे नहीं थे उसका अंदाज़ अच्छा नहीं था या आपके लफ्ज़ अच्छे नहीं थे अपने पार्टनर के साथ किसी कारोबार में सब इवन सफ़र करते हुए आप अपनी गाड़ी से उतरे हालांकि आप कार में सफ़र कर रहे हैं बराबर में किसी की कार थी किसी ने बोल दिया है कुछ कह दिया है आप बर्दाश्त नहीं कर सके गुस्से में आ गए ये वो मामला हैं मगर होते क्यों हैं इसलिए कि शैतान ऐसे चाहता है आप देखिए घर में अच्छी तरह हैं बीवी बच्चों के साथ बैठे हुए हैं खाली आपने यही पूछा था क्या बात है आवाज़ नहीं आ रही भाई क्या अभी तक फ़ोन पर लगी हुई हो हो गया काम अच्छा मैं सारे दिन फ़ोन पर ही लगे रहती हूँ सर दिखता नहीं चार बच्चों के साथ किस तरह ज़िंदगी बसर होती है आपको एक दफ़ा मेरा फ़ोन पे क्या देख लिया हो गया काम ना जी इसी तरह जरा कभी बेगमने का है आवाज़ नहीं आ रही क्या अभी तक फोन ही देख रहे हो लग गई मियाँ जी के तन बदन में आग अच्छा सुकून से एक मिनट फोन नहीं देख सकता हूँ क्या सारे दिन कारोबार में रहता हूँ जॉब पर रहता हूँ अंदाजा लगा मगर हुआ क्यों इसलिए क्यों ये बात हम महसूस नहीं कर पाते कि जो वस वसा हमारे जहन में पैदा हुआ है जिसका हमने फौरन और गुस्से से जवाब दिया है ये क्यों हुआ है यही वो बात है जिसे हम वस वसा कहते हैं और यही वो चीज़ है जिसे अल्लाह सुबहाना हुआ ताला हमें बताना चाहता है ईमान वालों को कि होशियार रहा करो बैठे हुए अच्छी तरह बातचीत चल रही है अचानक माहौल ख़राब हो गया इसलिए कि शैतान चाहता है ये कुरान में अल्लाह ताला ने एक जगह फरमाया वक़ुल इबादी यक़ुल्लती असन आसन, न शैतवान बीना हूँ इन न कानसान आदू रसूल सलातम मेरे बंदों से कह दो नकुल्बादी यक़ुल्लती है अहसन जब वो गुफ्तु किया करें बातचीत किया करें तो एहसन तरीक़े से किया करें महजब तरीक़े से किया करें उनका लहजा भी अच्छा होना चाहिए उनका लहजा भी सॉफ़्ट हो नरम होना चाहिए लफ्ज़ भी महजब होने चाहिए महजब होने से मुराद ये नहीं है कि हम हर वक्त लखनवी या दहलवी लहजे में लहजे में गुफ्तु करेंगे हर इंसान को पता है कि अगर मैं गांव का भी रहने वाला हूँ तो फिर भी शूर के लफ्ज़ इज़्ज़त के लफ्ज़ और अदब के लफ्ज़ कौन से होते हैं कहीं भी हम रहें तो अल्लाह ने फरमाया मेरे बंदों से कह दो कि जब गुफ्तु करें तो अच्छे लहजे में गुफगु किया करें और वो जो दूसरी जगह फरमाया था कि वायज़ा कुल तुम फा दे कि जब बात करो तो अदल की बात करो वो एक बिल्कुल अलग माहौल है वो माहौल ये है कि हम किसी ऐसी जगह बैठे हुए हैं जहाँ पर सच है जहाँ पर हक है कोई फैसला है किसी कारोबार की बात हो रही है किसी के किसी के दरमियान कोई मामला सेट करवाना है वहाँ के लिए फरमाया कि यहाँ जो गुफ्तु करोगे तो अब अदल की गुफ्तु फरमाई अदल की गुफ्तु करनी है मगर ये जो गुफ्तु है ये हमारे घर की गुफ्तु है बाज़ार की गुफ्तु है सफ़र करते हुए की गुफ्तु है यहाँ ये अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अहसन गुफ्तगु होनी चाहिए और फिर फौरन ही फरमाया अल्लाह ने इन न शैतान बैना हम क्योंकि शैतान ये चाहता है कि तुम्हारी गुफ्तु दूसरे अंदाज की हो जानी चाहिए इखलाक से गिरी हुई होनी चाहिए तुम्हारा लहजा ऐसा होना चाहिए कि सॉफ्ट से सॉफ्ट नरम से नरम आदमी की भी आग लग जाए ये शैतान चाहता है इन शैतवाना बै न शैतवान का नलिल इंसाने क्योंकि इन शैतान तो तुम्हारा खुला दुश्मन है इसने बता दिया है तुम्हें पहले दिन मुझे कह दिया था कि मेरे रब अब मैं इन्हें भटकाऊंगा चाहे किसी तरीके से भी करूँ और इसमें से बेहतरीन तरीका यह है कि जब हम गुफ्तु शुरू करते हैं गलत अंदाज़ की गुफ्तु से तो वो बात लड़ाई झगड़े पर तब तक तभी पहुंचती है जब हमारी गुफ्तगु में लफ्ज़ नहीं होंगे याद रखिए मुँह से लग, निकले हुए लफ्ज़ कभी वापस नहीं होते जो मैंने कह दिया सो कह दिया बाद में मैं भले माफ़ी मांगता रहूँ तलाफी करता रहूँ जिस तरह तीर से कमान से निकला हुआ तीर कभी वापस नहीं होता एक दफ़ा निकल गया तो अब अप अपने निशाने तक जाएगा इसी तरह लफ्ज़ है आपके मुंह से निकल गया किसी की बेजती करनी थी किसी का दिल दुखाना था वो तो आपने कर दिया बाद में मैं भले माफ़ी ही माता मांगता फिर इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि बोलने से पहले देख लो अजीब बात है अंदाज़ा लगाइए मैं और आप तो आज एक बहुत महजिब माशरे में रह रहे हैं अल्लाह जन्नत में जगह फ़रमाए अम्मा जी हालांकि पुराने ज़माने की थी एक एक क्लास भी पढ़ी एक मदरसे में मेरे ख्याल एक जमात भी नहीं पढ़ी हुई थी अमूमन कहा करती थी उस जमाने की एक नजम पढ़ती थी कि तोले तो पूरा तोलियो बोले तो मीठा बोलियो बेहूदा लब मत खोलियो फरमोदा गफार है और यही फरमुदा गफ़ार है वह यकूलती आसन बोलो तो अच्छी तरह बोलो खासतौर पर गुड़ियानी के बुजुर्ग कहा करते कर, कहा करते थे कि जबान शीरी मुल्क गिरी अगर तुम्हारी जबान मीठी है तो पूरा मुल्क तुम्हारा हो जाएगा अंदाज़ा लगाइए लोगों के सर यानी ख़म हो जाते हैं जब इंसान प्यार से गुफ्तु करता है अदब से बात करता है अल्लाह जन्नत में जगह दे अपना उस्ताद इस्माइल, जिसे हम मेरा क्लास फैलो भी था कलन, कभी बता रहा था कि मैं सफ़र कर रहा था बस में जगह नहीं थी मैंने किसी को कहा कि साई थोड़ी सी जगह दोगे क्या तो मुझे कहने लगा कि साई कहकर तूने मेरे सर पे कुल्हाड़ी मार दी ना यानी मुझे बेजान कर दिया तूने साई कहकर ना अंदाज़ा लगाइए कि यानी एक लफ्ज़ से आदमी कितना मुतासिर होता है तो हमें भी कोशिश करना चाहिए कि हमारा लहजा अच्छा हो गुफ्तगू अच्छी हो और कभी मुंह से अगर लफ्ज ऐसा निकल भी जाए वज़क रब्बे का ऐसा नसीब अगर कोई लफ्ज निकल भी जाए तो फिर हमें अपने रब की तरफ मुतव होना चाहिए वज़कुर रब्बा का इजा नसीत अगर कोई निशान हो गया है कोई गलती हो गई है राइट अवे उसी वक्त हमें अपने रब को याद करना चाहिए कि मेरे रब मैंने गलत बात की है मुझे सही बात करने की तौफीक कथा फरमा इस पर अल्लाह ने एक जगह फरमाया सारा काम चूँकि शैतान हमारे से कराता है और शैतान अल्ला कि आपका दोस्त नहीं है तो अल्लाह ने फरमाया है कि किसका दोस्त है शैतान याद रखो जब भी मैं शैतान से मुतासिर हूँ ये फार्मूला याद रख लीजिए इन्ना इन्ना मा सुल्तान हो अदीन हु इन्ना मा सुल्तान हो अदी ए हु कि ये दोस्त उनका होगा शैतान जो उसको अपना दोस्त बनाते हैं याद रखिए इन्ना इन्ना इस इसका जोर उन पर चलेगा जो इसे दोस्त बनाते हैं दूसरा रास्ते पर चलते हैं जो इसका रास्ता है जो इसका कहना मानते हैं और फरमाया इन्ना सुल्तान आमन वब कि इस शैतान का उन पर बस चल ही नहीं सकता वो लोग इसके दोस्त बन ही नहीं सकते जो ईमान वाले हैं और जो अल्लाह से डरने वाले हैं तो जब भी हमें गुस्सा आए याद रखना चाहिए कि गुस्सा करके हम शैतान के जाल में फंसने वाले हैं शैतान का शिकार हो गए हैं और शैतान को मैंने अपना दोस्त बना लिया है अल्लाह ने क़ुरान में फरमाया उन लोगों की पहचान इन तक एजा मस्सन शैतान तजक करूँ फ़ा हम मुब जो मुझसे डरने वाले हैं उनका तो हाल ये है कि जब उन्हें शैतान का कोई वस वसा छू कर गुजरता है तो वो फौरन चौकन्ना हो जाते हैं और फिर मेरा वो जिक्र करने लगते हैं और उन्हें रास्ता साफ नजर आने लगता है फाइजा हूँ मुब से इसकी बेहतरीन तफसीर यकीन कीजिए इमाम मालिक का वो कौल है पहले मैं बता दूं क्या कह रहे यहां पर कि जब भी होता है शैतानी वसवसा हमें छू जाता है हम आग बल्लो बगोला हो रहे हैं किसी के ख़िलाफ़ प्लान बना रहे हैं कुछ सोच रहे हैं मगर अल्लाह का खौफ रखने वाले हैं यका यक मुझे मालूम हो जाएगा आपको मालूम हो जाएगा कि ये शैतानी वसवसा है इस बात को मेरे दिल में जगह देने देने की कोई गुंजाइश नहीं है फिर मैं इस तरह क्यों सोच रहा हूँ तो इमाम मालिक रमत ने फरमाया कि जब मैं अपने घोड़े पर सवारी कर रहा होता हूँ और किसी दिन अगर वो मुझे अपने आप पर सवार ना होने दे शैतानी करे हलचल मचाए मैं सोचने पर मजबूर हो जाता हूँ कि आज मैंने अपने रब की कौन सी नाफरमानी की है अल्लाह ये वो लोग थे जिन्हें शैतानी बस वसा फ़ौर नज़र आ जाता था इमाम मालिक कहते हैं ये मखलूक होकर मेरे थान पर बनता है मैं इसे घास फूस खिलाता हूँ इससे प्यार करता हूँ इसे बांधता हूँ इसे खोलता हूँ इसकी मालिश करवाता हूँ आज क्या बात हो गई जो मेरा हुक्म नहीं मान रहा है फ़ौर मैं गौर करता हूँ कि आज ज़रूर मैंने अपने रब के अहकाम की ख़िलाफ़ वर्जी की है तब ये जानदार जो अल्लाह ने मेरे बस में दिया है मेरी नाफरमानी कर रहा है तो जब शैतान हम पर गालिब आता है मेरे भाइयों मेरे अजीजों जब हमें वो बाग दिखाता है जब हमें वो गुस्सा दिखाता है तब हमें आंखें खुल जानी चाहिए और सोचना चाहिए कि आज मैंने अपने रब की कौन सी नाफरमानी की है जिसकी वजह से मुझे यह शैतानी वस्फा और ये शास्तान तंग कर रहा है अल्लाह ताला मुझे और आपको ये तोफ़ी दे कि हम अपने दिल की आंखें और दिल के कान खुले रखें जब भी ऐसा मामला हो लड़ाई झगड़े का फसाद का किसी से किसी से मामला ख़राब करने का फ़ौर सोचिए कि आज मुझसे ऐसा क्या बुरा अमल हुआ है कि मेरा अल्लाह मुझसे राज़ी नहीं है और यह शैतान जो है मेरे पास आ गया मुझ पर हावी होने के लिए मेरा रब मुझे और आपको अपनी रहमत से नवाजे और शैतान के शर से अपनी अमान में रखे व माँ अलैना बलाग व आखिर उ दावाना अनिल रब्बिल आलमीन